हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। देख सकते हैं आज मेरे पास ये वाला स्प्रे मशीन आया था रिपेयर के लिए। तो इसका जो ये पंप है ये डैमेज हो चुका है, तो मैं एक नया पंप ले लिया हूँ इसके लिए। तो नया पंप को मैंने लगा लिया है। अभी देखते हैं इसे चला के आप लोगों को दिखाऊंगा कि इसका कैसा रेस्पॉन्स है। तो अभी मैं इस पर पानी दूंगा और देख सकेंगे कि ये पानी खींचता है या नहीं। तो देखिए मैं ऊपर से पानी दे रहा हूँ तो नीचे से पानी निकल रहा है। ये मोटर